इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स वर्मा। तो दोस्तों देखिए, ये है हमारा फ्री डीटीएच। देखिए ये फ्री डीटीएच है। इसके अंदर क्या दिक्कत आई है दोस्तों कि इसके अंदर हमारी देखिए वीडियो तो आ रही है लेकिन इसके अंदर ऑडियो नहीं आ रही है। तो इसके अंदर अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ऑडियो चेक करेंगे कि ऑडियो किस तरीके से नहीं आ रही है और कैसे हम सही कर सकते हैं। और देखिए इसके अंदर काफ़ी कार्बन आ गया है, तो कार्बन की वजह से इसके कंपोनेंटों में भी थोड़ी देखिए ये जो डस्ट है वो जमा हो गई है। और देखिए कोई कोई कंपोनेंट बिल्कुल थोड़ा ज़्यादा जंग लग चुका है उसके अंदर। लेकिन हम देखिए इसी कार्ड के अंदर ऑडियो लाएंगे और ऑडियो किस तरीके से चेक करते हैं। तो देखिए ऑडियो के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, तो देखिए हमारी ये वीडियो की लीड है वाइट वाली और ये येलो वाली ऑडियो की लीड है। तो देखिए ऑडियो सर्किट हमारी इस लाइन से आती है, ये जो हमारा ये 4 USB लगा हुआ है RC सॉकेट। तो देखिए इसके अंदर क्या है, ये 4 RC सॉकेट जो लगा हुआ है, तो इस RC सॉकेट के अंदर देखिए ये जितने भी यहाँ पर कंपोनेंट लगे हुए हैं, इस कंपोनेंट पे हम एक जम्फर शॉर्ट करके देखेंगे पहले कहाँ ऑडियो आ रही है, यहाँ से लेकर ऑडियो वाले से प्रिंट से, और यहाँ पर हम जम्फर शॉर्ट करके देखेंगे कि हमारी ऑडियो किस जगह पे आ रही है। तो फिर मैं आगे आपको बताता हूँ कि उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा और ऑडियो कैसे आएगी। तो देखिए पहले हम ऑडियो को चेक कर लेते हैं। मैं ज़रा मोबाइल स्टैंड पे लगा देता हूँ कि ऑडियो हमारी किस जगह आ रही है। तो देखिए मैंने अपनी टीवी की आवाज़ जो है वो तेज़ कर दी है। अब हम इसको पहले एक जम्फर से चेक करते हैं कि हमारी ऑडियो किस जगह आती है। तो पहले हम चालू करते हैं, यहाँ पर छोटे छोटे PF लगे हुए हैं, एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। देखिए ट्रांजिस्टर से आगे ऑडियो नहीं आ रही है। थोड़ा और आगे चलते हैं हम, यहाँ पर भी हमारी ऑडियो नहीं आ रही है। और देखिए फिर यहाँ पर एक PF लगा हुआ है, तो इस PF में मैं शॉर्ट करके देखता हूँ। क्योंकि ज़्यादातर ऑडियो जो है दोस्तों वो PF के पास ही आती है। तो यहाँ पर देखिए तो देखिए ये जो PF है, इस PF पे हमारी ऑडियो आ रही है। मैंने जब जम्फर से शॉर्ट करा तो इस PF पे हमारी ऑडियो आ रही है। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इस पर PF ये जो जम्फर है ये नहीं लगाएंगे, क्योंकि जम्फर लगाने से क्या होगा कि हमारा कार्ड जो है डायरेक्ट ऑडियो चली जाएगी तो ख़राब भी हो सकता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस जम्फर की जगह पे एक 1 के रेजिस्टेंस लगाएंगे। देखिए ये 1 के रेजिस्टेंस है। तो इस 1 के रेजिस्टेंस को हम, ये देखिए ये हमारी 1 के रेजिस्टेंस है। तो इस रेजिस्टेंस को मैं अब इस जम्फर की जगह पे लगाऊंगा। तो देखिए उसके लिए मुझे क्या करना होगा, ये ऑडियो वाली जो RC है इसको मैंने एक पिन काट दी है, ये ऊपर वाली। इसको ज़रा मैं रेती से कार्बन हटा लेता हूँ इसका, क्योंकि इसमें ज़्यादा कार्बन आ गया है। ये देखिए कार्बन मैंने हटा लिया है। अब मैं थोड़ा इस पर पेस्ट लगा देता हूँ। और अब मैं क्या करता हूँ, ये जो 1 के रेजिस्टेंस है ये जिस PF पे हमारी ऑडियो आई थी इस PF से लेकर और इस पे मैं लगा दूंगा। तो उसके बाद हम चेक करते हैं कि हमारी ऑडियो कैसी आई है। और दोस्तों मैं आगे भी ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। इस कार्ड में दोस्तों कार्बन थोड़ा ज़्यादा आ गया है, तो ये सोल्डिंग भी जल्दी से नहीं पकड़ रहा है। तो मैं पहले इस पर सोल्डर से अब मैं इस 1 के रेजिस्टेंस को लगा देता हूँ। इसके अंदर दोस्तों कार्बन बहुत ज़्यादा आ गया है,
तो सोल्डिंग ये पकड़ नहीं रहा है सही से। तो ये देखिए मैंने 1 के रेजिस्टेंस लगा दी है और 1 के रेजिस्टेंस को अब मैं यहाँ पर सोल्डिंग कर देता हूँ। सोल्डिंग करने के बाद हम फिर चेक करते हैं हमारी ऑडियो किस तरीके से आई है। ज़रा मैं इसकी ऑडियो एक बार चेक कर लेता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारी जो आरसी लीड थी ये नीचे वाले ऑडियो पे लगी हुई थी, मैंने इसको ऊपर लगा दिया। तो दोस्तों देखिए, ये देखिए रेजिस्टेंस जो लगाई है मैंने, तो देखिए मैंने इस वाली पिन को काट दिया है और ये जो पीएफ है यहाँ से शॉर्टिंग मार दी है। ये देखिए इस पिन को काटने के बाद मैंने ये 1 के रेजिस्टेंस लगा दी है। अब देखिए हमारी आवाज़ आ गई है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप इस तरीके से आप जो है अपना डीटीएच सही कर सकते हैं। ये देखिए इस वाले पीएफ से लेकर यहाँ पर मैंने एक 1 के रेजिस्टेंस लगा दी है और इस पत्ती को जो काट के डायरेक्ट जम्फर लगा दिया है।